सर्दियों की सबसे ठंडी रात थी। नदी के किनारे फैला कोहरा इतना घना था कि हाथ को हाथ सूझे नहीं। ठंडी हवा सीटी मारती हुई झोपड़ी की दरारों से अंदर घुस रही थी। दूर कहीं कुत्ते भौंक रहे थे और नदी का पानी ठंडी सांसों की तरह बह रहा था। झोपड़ी के अंदर एक छोटी सी आग जल रही थी। उसी आग के पास बैठी थी गंगा, फटी शाल में लिपटी, कांपते हाथों से आग को सुलगाती हुई। सामने खड़ी थी उसकी गाय, भारी पेट वाली, गर्भवती, थकान और ठंड से कांपती हुई। गंगा ने गाय के गले पर हाथ फेरा। गंगा धीमी आवाज में, बहुत ठंड है ना लाली, आज तो मेरी भी हड्डियां बोल रही हैं। गाय ने हल्की सी आवाज निकाली, जैसे जवाब दे रही हो। गंगा, तू बोल नहीं सकती, पर मैं समझ जाती हूँ। पेट में बच्चा है, ठंड तुझे ज्यादा लगती होगी। गंगा ने अपनी शाल गाय के पैरों पर डाल दी। गंगा हल्की हंसी के साथ, देख, अब मैं ठिठुरूंगी, तू गरम रहेगी। माँ तो माँ होती है ना, इंसान हो या जानवर। गाय ने गर्दन हिलाई, जैसे सहमति जता रही हो। कुछ देर चुप्पी रही। आग की लकड़ियाँ चटकने लगी। गंगा, लाली, तुझे पता है, आज जब नदी से पानी भरने गई थी, हाथ सुन्न हो गए थे। पर जब तेरा चेहरा याद आया तो लगा सब सह लूंगी। गाय ने धीरे से गंगा की पीठ को अपनी नाक से छुआ। गंगा आंखें भरकर, हाँ हाँ, ऐसे ही मेरा हौसला बढ़ाती रहे। दुनिया में अगर कोई मेरा अपना है तो बस तू ही है। बाहर हवा और तेज हो गई। झोंपड़ी की घास हिलने लगी। गंगा, डर लग रहा है क्या? मुझे भी लगता है कभी कभी कि अगर तू बीमार पड़ गई तो मैं क्या करूँगी। गाय ने लंबी सांस ली। गंगा, पर नहीं नहीं, बुरा मत सोच। तेरे पेट में जो नन्हा सा जीवन है, वही तो मेरी उम्मीद है। गंगा आग में लकड़ी डालते हुए बुदबुदाए। गंगा, जब वो बछड़ा पैदा होगा ना, तो इस झोंपड़ी में हंसी लौट आएगी। मैं उसे नदी दिखाऊंगी, यही ठंडी हवा, यही मिट्टी। गाय ने फिर किया। गंगा मुस्कुराकर, अरे, तू तो मानो पूछ रही है, गंगा तुझे ठंड नहीं लगती? लगती है लाली, बहुत लगती है। वो अपने कांपते हाथ दिखाती है। गंगा, पर भूख और ठंड से बड़ी होती है जिम्मेदारी। कुछ पल बाद गंगा जमीन पर बैठ गई, गाय के पास। गंगा, याद है लाली, जब तू पहली बार इस झोंपड़ी में आई थी, तू भी डरी हुई थी, मैं भी अकेली थी। गाय की आंखें चमक उठी। गंगा, तब से लेकर आज तक तूने कभी मेरा साथ नहीं छोड़ा, और मैं भी तुझे छोड़ नहीं सकती। हवा के साथ कोहरा अंदर घुस आया। गंगा, देख, कोहरा भी हमारे साथ बैठ गया है। सर्दी कहती है मैं तुम्हें तोड़ दूंगी, और हम कहते हैं नहीं, हम झुकेंगे नहीं। गाय ने जमीन पर पैर पटक दिया। गंगा हंसते हुए, अरे वाह, तेरे अंदर तो बड़ी ताकत है। तेरा बच्चा भी ऐसा ही होगा, मजबूत। कुछ देर बाद गंगा की आवाज भारी हो गई। गंगा, लाली, अगर कभी मैं न रहूं, तो अपने बच्चे को ये सिखाना कि मेहनत से मत डरना। वो खुद ही रुक गई। गंगा जल्दी से, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, हम दोनों साथ रहेंगे बहुत साल। गाय ने प्यार से गंगा के बाल सूंघे। गंगा, बस ऐसे ही, तू मेरी बात सुनती रहना, मैं तेरी हर सांस का ख्याल रखूंगी। आग बुझने लगी थी। बाहर ठंडी रात और गहरी हो गई थी। गंगा, चल लाली, अब सो जा। मैं यहीं बैठी हूँ, जब तक ये आग जलेगी, जब तक मेरी सांस चलेगी, तुझे ठंड नहीं लगने दूंगी। गाय ने आंखें मूंद ली। गंगा ने उसकी पीठ पर हाथ रख दिया। नदी बहती रही, कोहरा तैरता रहा, और उस सर्द रात में, रात गहरी हो चुकी थी। नदी के ऊपर घना कोहरा ऐसे फैल गया था मानो पानी से धुआं उठ रहा हो। चांद कभी दिखता, कभी बादलों में छिप जाता। उसी नदी के ऊपर हवा में तैरती हुई धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी एक चुड़ैल। उसके बाल खुले थे, आंखें पीली चमक लिए थी और होठों पर अजीब सी मुस्कान थी। चुड़ैल खुद से बुदबुदाते हुए, कितनी शांत रात है, इंसान सो चुके हैं और भूख, मेरी भूख जाग चुकी है। वो नीचे नदी के किनारे झांकती है।
उसे दिखती है झोंपड़ी, बुझती आग और पास ही गाय, ठंड में सिकुड़ी हुई, सोती हुई। चुड़ैल की आंखें चमक उठती हैं। चुड़ैल जीभ फेरते हुए, ओह, गर्भवती गाय, कितना मीठा होता है ऐसा मांस। और उसका डर, उसकी कमजोरी। वो हवा में रुक जाती है। चुड़ैल मन में, कितने दिन हो गए, कोई आसान शिकार नहीं मिला। आज किस्मत खुद नदी के किनारे बढ़ी खड़ी है। वो नीचे उतरने लगती है, फिर रुक जाती है। चुड़ैल संशय में, पर ये जगह कुछ अजीब है। यहाँ इंसान की बू, दया की बू। मुझे ये गंध पसंद नहीं। वह ध्यान से देखती है। गाय के पास बैठी गंगा सोई हुई नहीं, ऊँघती हुई, गाय की पीठ पर हाथ रखे। चुड़ैल हंसी दबाते हुए, इंसान और जानवर का प्यार, कितने मूर्ख होते हैं ये लोग। इन्हें क्या पता रात किसकी होती है। उसका लालच बढ़ता जाता है। चुड़ैल खुद को समझाते हुए, बस गाय, सिर्फ गाय। इंसान को छेड़ा तो मुसीबत होगी। वो फिर रुकती है। चुड़ैल आंखें सिकोड़कर, पर गर्भवती है, दो जान एक साथ। वाह, आज तो पेट भर जाएगा। उसके पेट से अजीब सी गुर्राहट निकलती है। चुड़ैल दांत दिखाते हुए, शांत शांत, लालच में जल्दी नहीं। नीचे ठंडी हवा चलती है। गाय नींद में हल्का सा हिलती है। चुड़ैल चौंककर, क्या इसने मुझे महसूस कर लिया? नहीं, जानवर सोए होते हैं, पर माँ का दिल जागता रहता है। वो गंगा की ओर देखती है। चुड़ैल नफरत से, ये औरत, इसी के कारण इस गाय में हिम्मत है। प्यार, यही सबसे बड़ी ताकत और सबसे बड़ी कमजोरी। वो खुद से लड़ने लगती है। चुड़ैल मन में, अभी हमला करूं या इंतजार करूं? फिर उसके होठों पर क्रूर मुस्कान फैल जाती है। चुड़ैल, नहीं, आज नहीं। डर को पहले गाढ़ा होने दो। वो पीछे हटने लगती है, लेकिन नजर गाय से नहीं हटती। चुड़ैल आखिरी फुसफुसाहट, सो लो, ठंड में सिमट कर सो लो। भूख सिर्फ तुम्हारी नहीं, मेरी भी है। और वह फिर से नदी के ऊपर तैरती हुई कोहरे में गायब हो जाती है। नीचे गंगा ने नींद में गाय को और कसकर पकड़ लिया, जैसे अनजाने में ही किसी अनहोनी को रोक रही हो। रात और गहरी हो गई, और खतरा भी। रात के तीसरे पहर, जब नदी का शोर भी थककर धीमा पड़ गया था, चुड़ैल कोहरे से निकली। उसकी आंखों में लालच था और हाथों में काला जादू। एक झटके में उसने गाय को उठाया। गाय ने दर्द भरी आवाज निकाली, पर आवाज ठंडी हवा में घुल गई। चुड़ैल हवा में उड़ती हुई उसे जंगल की ओर ले चली। उसी जंगल में, जहाँ पत्थरों के बीच छिपी थी उसकी अंधेरी गुफा। उधर झोपड़ी में गंगा की नींद टूटी। उसका हाथ खाली था। गाय की गर्म सांस, उसकी मौजूदगी सब गायब। गंगा घबराकर, लाली, लाली। वह बाहर भागी। नदी किनारे सिर्फ पैरों के निशान थे और ठंडी खामोशी। गंगा का कलेजा कांप उठा। गंगा रोते हुए, हे भगवान, मेरी लाली, वो माँ बनने वाली थी। मैं उसे कैसे बचाऊं? वो जमीन पर बैठकर रोने लगी। आंसू ठंडी मिट्टी में गिरते रहे। तभी पास के पेड़ से आवाज आई, मित। गंगा ने सिर उठाया। एक हरा तोता, चमकती आंखों वाला, उसे देख रहा था। गंगा सिसकते हुए, तू क्या जानता है मेरी गाय के बारे में? तोते ने पंख फड़फड़ाए। तोता, मैंने देखा, काली परछाई, गाय, जंगल, गुफा। गंगा की आंखों में उम्मीद चमकी। गंगा, तू रास्ता जानता है? तोता उड़कर आगे बढ़ा, फिर मुड़कर देखा। तोता, मेरे पीछे आओ, डरो मत। सच की राह अंधेरी होती है, पर खत्म नहीं। गंगा ने अपने आंसू पोंछे। दिल कांप रहा था, पर कदम मजबूत थे। जंगल गहरा था, पेड़ ऐसे खड़े थे जैसे पहरेदार हों। तोता ऊपर ऊपर उड़ता, बीच बीच में रुकता। तोता, यहाँ से चुप रहो, गुफा पास है। दूर एक पहाड़ी के नीचे काली दरार दिखी। चुड़ैल की गुफा। अंदर से अजीब सी गंध और हल्की गुर्राहट आ रही थी। गंगा का दिल जोर से धड़कने लगा। गंगा धीरे से, लाली, मैं आ गई, डर मत। तोता उसके कंधे पर बैठ गया। तोता फुसफुसाकर, हिम्मत रखो, प्यार जादू से बड़ा होता है।
गुफा के भीतर गाय बंधी थी, डरी हुई पर जिंदा, और परछाइयों में चुड़ैल की आंखें चमक रही थीं। रात ने सांस रोक ली। गुफा के भीतर सन्नाटा था, टपकते पानी की आवाज और गहरी सांसों की गूंज, मानो अंधेरा खुद सुन रहा हो। गाय पत्थर से बंधी कांप रही थी, उसकी आंखों में डर था और उम्मीद भी। तभी परछाइयों से चुड़ैल आगे बढ़ी, उसकी आंखें जल रही थीं, होठों पर ठंडी हंसी थी। चुड़ैल, तो तुम ही गई गंगा। इंसान की हिम्मत सच में अजीब होती है। गंगा आगे बढ़ी, शरीर कांप रहा था पर आवाज मजबूत। गंगा, गाय को छोड़ दो, वो माँ बनने वाली है। अगर कुछ लेना है तो मुझे ले लो। चुड़ैल ठहाका लगाती है। चुड़ैल, तुम्हारा दिल ही तुम्हारी कमजोरी है। मुझे भूख है और भूख दया नहीं जानती। गंगा आंखों में आंसू। भूख शरीर की होती है, पर जो तुम कर रही हो वो आत्मा की भूख है। चुड़ैल की हंसी एक पल को थम जाती है। चुड़ैल कड़वाहट से, आत्मा, मेरी आत्मा बहुत पहले मर चुकी है। वह हाथ उठाती है, काले धुएं जैसा जादू उसकी हथेली में घूमने लगता है। गाय डर से चिल्लाती है। गंगा चीखकर, नहीं, इसे मत छूना। चुड़ैल जादू छोड़ देती है, सीधा गाय की ओर। उसी पल गंगा दौड़कर बीच में आ जाती है। एक तेज चमक, एक भारी सन्नाटा, गंगा जमीन पर गिर पड़ती है। गाय दर्द भरी आवाज निकालती है। गंगा धीमी सांसों में, डर मत लाली, मैं यही हूँ। उसकी आंखें धीरे धीरे बंद होने लगती हैं। चुड़ैल स्तब्ध खड़ी रह जाती है। चुड़ैल खुद से बहुत धीमे, कोई अपने प्यार के लिए जान दे सकता है। गुफा की दीवारें कांपने लगती हैं, जादू बिखरने लगता है। चुड़ैल पीछे हटती है। चुड़ैल भारी आवाज में, आज मैं जीत कर भी हार गई। काला धुआं उठता है और चुड़ैल गायब हो जाती है। गुफा में सिर्फ गाय बचती है, बंधनों से मुक्त, पर गंगा के शरीर के पास बैठी हुई। वो उसकी ठंडी हथेली को सूंघती है, धीमी टूटती हुई आवाज निकालती है। गुफा के बाहर सुबह की हल्की रोशनी फैलने लगती है, पर गंगा की आंखें फिर नहीं खुलती। दुख भरा संदेश, कुछ लड़ाइयाँ जीतने के लिए नहीं, किसी को बचाने के लिए लड़ी जाती हैं। गंगा हार गई, पर उसका प्यार अमर हो गया, और जंगल, नदी, गुफा, सबने उस दिन समझ लिया कि सबसे बड़ा जादू बलिदान होता है।